तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज की वीडियो में हमारे पास है अपनी बटालियन ब्लैक बुलेट BS7। आज हम करेंगे अपने बुलेट का साउंड टेस्ट। इसमें डला हुआ है 7 बैंड और सिलमैन की ढोल की। आपको सुनाएंगे कि बुलेट की आवाज़ कैसी है, अगर आपके पास से गुजरे और दूर से कैसी आवाज़ आती है। पूरी वीडियो में बने रहना, आपको सारी तरह की साउंड चेक करवाएंगे। तो ये साउंड आपने चेक कर ली, ये थी लो स्पीड में। अब थोड़ी तेज में चलाएंगे बुलेट को। अब आ गया हूँ भाई मैं इधर सेंटर में। अब आप इधर से बुलेट की साउंड चेक करना। तो ऐसी आवाज़ बनी है भाई अपने बटालियन ब्लैक बुलेट BS7 की। अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर देना और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब ऐसी और वीडियो देखने के लिए। अगर आपको बुलेट के बारे में कुछ पूछना है तो कमेंट कर देना, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।